हेलो फूडीज, वेलकम टू क्रेजिस्ट फूड कंपटीशन। हेलो दोस्तों, मैं चंद सबका बंधु। हेलो दोस्तों, मैं पंकज। तो दोस्तों हाजिर है एक नए चैलेंज में, जो कि है पालक पनीर विद घर की बनी रोटी ईटिंग चैलेंज। तो दोस्तों हमारे पास देख सकते हो आप 30 रोटियां टोटल, जिसमें से 15 मेरे पास और 15 चंदू भाई के पास है। और ये घर की बनी रोटियां, प्रत्येक रोटी का साइज काफी बड़ा है, जो घर में नॉर्मली साइज होता है उससे थोड़ा बड़ा ही है। और हमारे पास 6 दोने में पालक पनीर है, जिसमें 3 दोने मेरे पास और 3 दोने पंकज भाई के पास। और दोने भी काफी बड़े वाले हैं चंद दोस्तों, और वो भी हमने भर रखे हैं पूरे। तो दोस्तों आपको तो पता ही होगा पालक खा के कितनी ज़्यादा ताकत आती है। आज हम दोनों पालक की सब्जी खा के पोपाई द सेलर मैन बनने वाले हैं, और पोपाई जैसी ताकत आने वाली है हम दोनों में। ऐसे डोले हो जाएंगे ऐसे। पंकज भाई तुम बनो या ना बनो, शायद मैं तो बन ही जाऊंगा। हाँ, ये भी बात सही है, चंदू भाई तो बन ही जाएंगे। पंकज भाई इतनी पावर आ जाएगी तो तुम इस चैलेंज के बाद में पंजे लड़ा के देखना, तुम्हारे पंजे को तो उठा के पटक दूंगा। ओहो, तो ऐसा है चंदू भाई, पंजे वगैरह की छोड़ो, अभी इस चैलेंज की सोचो, पहले चैलेंज की, उसके बाद पंजे वगैरह देखेंगे। तो देखते हैं किसमें है कितना दम। तो दोस्तों आने वाले को मिलेगी पनिशमेंट। भक्त बाजीराव सिंघम। देर न करते अपन चैलेंज शुरू करते हैं। 3, 2, 1 गो। तो पालक पनीर ट्राई करूँ। मेरे साथ ही ऐसा जो होता है, मेरा हाथ छोड़ जाएगा। माफ करना दोस्तों, बुरा लगे तो, पर क्या करूँ, चैलेंज है। तो दोस्तों ये मेरी पालक पनीर और रोटी है, और ये मैं हूँ, और ये हमने इसकी सानी कर दी है, और हम खाना खा रहे हैं। तो दोस्तों अब तो मेरी हालत टाइट हो गई है, मुझे नहीं लग रहा अब मैं खा पाऊंगा। अरे चंदू भाई, और दोस्तों जी हमने घर पर ही बनाई थी अपने हाथों से। आपको पता है लड़कों की हाथ की रोटी थोड़ी कड़क हो जाती है, इसलिए दिक्कत हो रही है थोड़ी चावल में।
और जल्दी खत्म कर, मेरे को घबराहट सी हो रही है जल्दी। तो दोस्तों पालक पनीर की सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी। मैंने अपनी 15 रोटी और 2 पालक पनीर के दोने फिनिश कर दिए। मेरे पास एक रह गया है, पर ये मेरी बस की बात नहीं, इसको मैं नहीं खा पाऊंगा, तो ये मैं हटा रहा हूँ इसको। तो चंदू भाई क्या हुआ, तुम चैलेंज से पहले कह रहे थे कि मतलब पालक खा के मुझे पावर आ जाएगी तो मैं पंजा गिरा दूंगा तुम्हारा, ये कर दूंगा वो कर दूंगा। अब क्या हुआ, हो जाए एक हाथ 2 हाथ? अरे पंगे भाई तुम अपना शरीर देखो, मेरा शरीर देखो, तुम्हें शर्म नहीं आ रही कि बच्चे से पंजा लड़ा रहे हो? अरे बच्चा कहाँ से आ गया चंदू भाई, अभी तो तुम बहुत बोल रहे थे, अब बच्चे वाली बात कहाँ से आ गई? नहीं वो तो आप सही कह रहे हो, अभी भी मेरा पालक पनीर खा के शरीर ऐसे ही रह गया है। अच्छा ताकत नहीं आई? नहीं मेरे को तो आ गई ताकत। मुझे तो लग रहा है दोस्तों मैंने चंदू भाई को पका के पालक दिया था तो आयरन कम मिला है चंदू भाई को। अब कच्चा दूंगा, सजा के तौर पे लेके आया हूँ। अब हो सकता है चंदू भाई में ताकत आए तो पंजा लड़ाने के लिए स्टार्ट हो जाए। ये पालक की दोस्तों गड्डी है, इसकी बची हुई डंडियाँ हैं। पालक तो हमने सब्जी में डाल दिया, अब जो डंडियाँ खा के पावर उड़ाएंगे और एक साथ खानी है। कैसे खानी है मुझे नहीं पता, जो चंदू भाई क्या नहीं। अच्छा पंगे भाई मुझे पावर नहीं चाहिए तो फिर मैं इसे नहीं खाऊं? नहीं फिर मैं 10 हरी मिर्च है ना मेरे पास, वही तीखी वाली, वो वाली पावर नहीं चाहिए। तो फिर इसे खा लो, इस जी वाली पावर ले लो। दोस्तों मेरे लिए लेकर आए पनिशमेंट पंकज भाई, तो मैं स्टार्ट करता हूँ। अब आएगी पावर असली तो। जय श्री राम। चंदू भाई ताकत आ रही होगी, टेस्ट पर मत जाओ, ताकत पे जाओ। दे देखो, अरे नसें दिखने लगी हाथ की, मसल्स भी बनने लगे। आज का चैलेंज काफ़ी ज़्यादा टेस्टी रहा और मज़ा आया बहुत चैलेंज करने में। पेट भर गया अच्छे तरीके से, कुछ ज़्यादा ही अच्छे तरीके से। अब घर जाके हालत ख़राब हो जाएगी, सो जाऊँगा 1-2 घंटे तक। और ये देखो इधर ताकत बढ़ाने की वो चल रही है चंदू भाई की ट्रेनिंग। मुझे नहीं लगता फिर भी चंदू भाई पंजा लड़ा पाएंगे, तो वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगर हमारी वीडियो आज की आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर कर दिया करो दोस्तों, लाइक भी कर दिया करो, हमें बहुत अच्छा लगेगा आप लाइक करोगे। और हमारे चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करो और बेल आइकन भी दबा देना, ताकि आने वाली वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल सके। और लाते रहेंगे आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो। पहले सजा पूरी हो जाने दो, उसके बाद जाएंगे। अरे छुट्टे नहीं है चंदू भाई, क्या ये भीख मांग रहे हो यार, कहाँ से आ जाते हैं? खुला रुपया है क्या? छुट्टे ही है, चलो बाद में आना। तो दोस्तों मिलते हैं अगले चैलेंज में, जब तक के लिए बाय।